प्यारे बच्चों देखो चॉकलेट केक को हिंदी में चॉकलेट केक कहते हैं। ये चॉकलेट स्वाद का मीठा केक है। चॉकलेट केक। प्यारे बच्चों देखो वेनिला केक को हिंदी में वनीला केक कहते हैं। ये हल्का और मीठा केक होता है। ये है वनीला केक। प्यारे बच्चों देखो स्ट्रॉबेरी केक को हिंदी में स्ट्रॉबेरी केक कहते हैं। यह स्ट्रॉबेरी स्वाद का केक है। ये है स्ट्रॉबेरी केक। प्यारे बच्चों देखो पाइनएप्पल केक को हिंदी में अनानास केक कहते हैं। ये खट्टा मीठा स्वाद का केक है। ये है पाइनएप्पल केक, अनानास केक। प्यारे बच्चों देखो ब्लैक फॉरेस्ट केक को हिंदी में ब्लैक फॉरेस्ट केक कहते हैं। ये चॉकलेट और क्रीम से बना केक है। ब्लैक फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों देखो व्हाइट फॉरेस्ट केक को हिंदी में व्हाइट फॉरेस्ट केक कहते हैं। ये क्रीम वाला केक है। ये है व्हाइट फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों देखो रेड वेलवेट केक को हिंदी में रेड वेलवेट केक कहते हैं। ये नरम और स्वादिष्ट केक है। ये है रेड वेलवेट केक। प्यारे बच्चों देखो बटरस्कॉच केक को हिंदी में बटरस्कॉच केक कहते हैं। ये मीठा और कुरकुरा केक है। ये है बटरस्कॉच केक। प्यारे बच्चों देखो फ्रूट केक को हिंदी में फ्रूट केक कहते हैं। ये फलों से बना केक है। ये है फ्रूट केक। प्यारे बच्चों देखो मैंगो केक को हिंदी में आम केक कहते हैं। यह आम स्वाद का केक है। ये है मैंगो केक, आम केक। प्यारे बच्चों देखो कॉफी केक को हिंदी में कॉफी केक कहते हैं। ये कॉफी स्वाद का केक है। ये है कॉफी केक। प्यारे बच्चों देखो आइसक्रीम केक को हिंदी में आइसक्रीम केक कहते हैं। ये ठंडा और मीठा केक है। ये है आइसक्रीम केक। प्यारे बच्चों देखो चीज केक को हिंदी में चीज केक कहते हैं। ये क्रीमी केक होता है। ये है चीज केक। प्यारे बच्चों देखो कप केक को हिंदी में कप केक कहते हैं। ये छोटा केक होता है। ये है कप केक। प्यारे बच्चों देखो स्पंज केक को हिंदी में स्पॉन्ज केक कहते हैं। ये हल्का और नरम केक है। ये है स्पंज केक। प्यारे बच्चों देखो ड्राई केक को हिंदी में ड्राई केक कहते हैं। ये बिना क्रीम का केक होता है। ये है ड्राई केक। प्यारे बच्चों देखो कैरेट केक को हिंदी में गाजर केक कहते हैं। ये हेल्दी केक है। ये है कैरेट केक, गाजर केक। प्यारे बच्चों देखो बनाना केक को हिंदी में केला केक कहते हैं। ये केले से बना मीठा केक है। ये है बनाना केक, केला केक। प्यारे बच्चों देखो ओरियो केक को हिंदी में ओरियो केक कहते हैं। ये बिस्कुट से बना केक है। ये है ओरियो केक। प्यारे बच्चों देखो किटकैट केक को हिंदी में किटकैट केक कहते हैं। ये चॉकलेट वाला केक है। ये है किटकैट केक। प्यारे बच्चों वीडियो यहीं खत्म होती है। पसंद आए तो मुस्कुराना मत भूलना। धन्यवाद।